मारवाड़ी की स्कॉर्पियो के गियर बॉक्स से ऑयल का लीकेज होता है। मैकेनिक के पास रिपेयर करने के लिए लेकर आता है। मैकेनिक लीकेज को चेक करने के लिए प्रोपेलर शाफ्ट के बोल्ट को लूज करता है। बहुत ही सावधानी से प्रोपेलर शाफ्ट को अपनी पोजीशन से अलग कर देता है। इसके बाद में स्पेशल टूल से फ्लेंस को बाहर कर देता है। ऑयल सील को बाहर निकाल लेता है। चेक करने पर पता चलता है कि ऑयल सील कट गई है। मार्केट से नई ऑयल सील लेकर आता है। इसको अपनी पोजीशन पर फिक्स करता है। हैमर से चोट मारकर अंदर कर देता है। ग्रीस लगाकर फ्लेंस को फिक्स कर देता है। दोबारा से प्रोपेलर शाफ्ट को अपनी पोजीशन पर फिट करता है। ऑयल का लीकेज बंद हो जाता है। मैकेनिक अपनी मेहनत के 800 रुपए लेता है। आपके हिसाब से मैकेनिक की मेहनत के कितने रुपए बनते हैं? कमेंट में बताएं।